हेलो भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर एक नई वीडियो लेकर आ गए हैं। आज आपको बताने वाले हैं क्रेशर मशीन के बारे में। आप ये देख रहे हैं, ये केएफसी में है लगी हुई। केएफसी में क्रेशर मशीन है और इसमें प्रॉब्लम हो रही है, साउंड आ रहा है, बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है मशीन। तो आज देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या साउंड है इसका, और चेक करेंगे। आप वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा, आपको पता चलेगा क्या फॉल्ट था। अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आपको रेस्टोरेंट से जुड़ी हुई हर एक मशीन की वीडियो मिलेगी जो कि यूरोपियन कंट्री वगैरह में यूज़ होती हैं। तो हमने साइड वाला कवर खोल लिया है, अभी चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है। और अभी टर्न ऑन करते हैं इसको, मशीन को ऑन करेंगे। तो आपने देखा कि हमारी मशीन कितना ज़्यादा साउंड कर रही है, अलग ही एक साउंड है देखो। तो मुझे थोड़ा डाउट है बेल्ट पे, इसकी बेल्ट थोड़ी सी लूज़ है। बेल्ट लूज़ है, इस वजह से थोड़ा साउंड कर रहा। और ये देखिए, आप बेल्ट थोड़ी कट भी गई है, साइडों से कटी है लूज़ होने की वजह से। ये देखिए, ब्लैक ब्लैक पूरा बेल्ट का कट होके पूरा बेल्ट का पाउडर बन के नीचे गिर गया है। तो पहले हम इसे ट्राई करते हैं, यानी कि हम इसको बेल्ट को टाइट करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे कि हमारी साउंड, हमारा जो मशीन का साउंड है वो ठीक हुआ नहीं है। फ़िलहाल मुझे डाउट इस पे है। तो हम चलो बेल्ट को टाइट करते हैं। बेल्ट को टाइट करने के लिए हमें क्या करना है, हमें मोटर के जो नट बोल्ट लगे हैं, आप देख रहे हैं ये नट बोल्ट मोटर के लगे हैं। इसमें क्या है, ऑप्शन है, आप देख रहे हैं कि ऊपर नीचे के लिए आप अगर बेल्ट कम छोटी साइज़ की भी डाल रहे हैं, कम नंबर की, तभी भी इसमें चल जाएगी। तो बेल्ट को हमें टाइट करना है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, मोटर को नीचे के लिए बैठा लेना है। थोड़ा सा मोटर को नीचे को पुश कर दिया है, नीचे को हमने दबा दिया और बेल्ट हमारी टाइट हो गई है। बेल्ट टाइट होने के बाद अभी हम स्क्रू टाइट कर लेंगे, जो इसमें नट बोल्ट लगे हैं हमारे, आप देखिए। तो इन नट बोल्ट को टाइट करने के लिए आप कभी भी टाइट करें तो क्रॉस में टाइट करें, तो अच्छे से चारों नटों को टाइट कर दें। तो अभी टाइट कर देंगे हम सारे नटों को और फिर ऑन करते हैं। भाई अभी ऑन कर दिया है। तो आपने सुना कि जितना हमारा साउंड पहले था, आपने देखा था कि काफ़ी साउंड था पहले, और अभी इतना साउंड नहीं है। अभी कम साउंड है, ज़्यादा साउंड नहीं है। ये आप देख रहे हैं आइसक्रीम मशीन है टेलर की। सेम इसका भी यही काम है जो हमारी आइसक्रीम मशीन काम करती है। आपने देखा कंप्रेसर वगैरह इसके अंदर रहता है, होपर रहता है, ठीक है। और वैसे ही सेम बैरल रहता है इसके अंदर भी, और मोटर भी वही इस तरह लगी हुई है जो हमारे विटर को घुमाती रहती है। और तो सेम काम है दोनों का, बट इसमें क्या, इसके अंदर आइसक्रीम रहती है और इसके अंदर क्रशर डालते हैं, दोनों को मिक्स करके कस्टमर को दिया जाता है। ये जो प्रोडक्ट इसके अंदर लगा है, ये देखिए मैं निकालता हूँ बाहर। इसके अंदर इस तरह का लिक्विड डलता है, पानी के जैसा होता है, बट इसको जब इसमें डालते हैं थोड़ा इस तरह से वाइट कलर आ जाता है। तो ये मिक्स करके कस्टमर को दिया जाता है आइसक्रीम के साथ। तो हमारी मशीन ठीक हो गई है।
एक चीज़ आप लोगों को बताना था, अगर आप रेस्टोरेंट लाइन में जाना चाहते हैं और रेस्टोरेंट का काम सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए है। आपको हमारे चैनल पर हर एक मशीन की वीडियो मिलेगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आपको KFC, पोल, रेस्टोरेंट वगैरह की मशीनों की वीडियो मिलेंगी, जो कि आपको किसी भी हिंदी चैनल पे आपको इस तरह की वीडियो नहीं मिलेंगी देखने को। तो भाइयों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।